पाकिस्तानी इंजीनियर्स के तैयार करदा इस हेलीकॉप्टर ने रावलपिंडी के इलाके चक्री में आजमाइशी परवाज की। अब तक इस हेलीकॉप्टर की बॉडी तैयार नहीं की गई है, ताहम फकत ढांचे की ही कामयाब परवाज पाकिस्तान में मौजूद टैलेंट का मुंह बोलता सबूत है। इन बासलाहियत लोगों की काविश को दाद देने के लिए शहरी, मीडिया और एएसपी इस्लामाबाद रिजवान गोंदल भी मौजूद थे। हेलीकॉप्टर की कामयाब परवाज पर लोगों ने तालियां बजाईं और इंजीनियरों को मुबारकबाद दी। बड़ी अच्छी रही फ्लाइट रही, जैसा हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। डिज़ाइन जिस तरह किया था उसी तरह परफॉर्म किया इसने। इसके बाद इंशाल्लाह रिफाइनमेंट चलती रहेगी इसमें। हेलीकॉप्टर की तैयारी पर 90 लाख रुपए लागत आई है। इस वक्त इसमें एक ही निशस्त मौजूद है, ताहम जल्द इसमें मजीद 3 निशस्तें लगा दी जाएंगी। जेरो टेक्नोलॉजी के जरिए तैयार होने वाले इस हेलीकॉप्टर के डिजाइन को मजीद बेहतर किया जा रहा है और मुकम्मल होने पर इसे रनवे की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए आपको ना रनवे चाहिए लैंडिंग के लिए, ना ही टेक ऑफ के लिए आपको रनवे चाहिए। और इसमें अगर हम स्कीज लगाएंगे इंशाल्लाह ये जहाज जायरोकॉप्टर जो है ये पानी पे भी लैंड करेगा और पानी से भी टेक ऑफ करेगा। हेलीकॉप्टर 17,000 फुट की बुलंदी पर 190 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से परवाज करेगा, जबकि इंजन बंद होने की सूरत में गिरने के बजाय आराम से जमीन पर उतर जाएगा। हेलीकॉप्टर में महंगे तेल के बजाय आम सुपर पेट्रोल इस्तेमाल होगा। अगर आप कंपेयर करना चाहें हमारी कैपेबिलिटी को, तो आप दुनिया में किसी भी इंजीनियरिंग टॉप नॉच इंजीनियरिंग कंपनी से हमारी कैपेबिलिटी को अल्हम्दुलिल्लाह कंपेयर कर सकते हैं। इस ग्रुप का इरादा है कि ऐसे 80 हेलीकॉप्टर्स तैयार करके फलाही कामों के लिए वक्फ किए जाएं। इस्लामाबाद पुलिस ऐसे 80 हेलीकॉप्टर्स सिक्योरिटी मकासद के लिए हासिल करने पर गौर करेगी। आईजी इस्लामाबाद जो है सैयद कलीम आम, ये उनकी इंटरेस्ट भी है इस चीज़ में कि वी हैव टू बी स्टेट ऑफ द आर्ट, और हमें वो चीज़ें हासिल करनी चाहिए जो हेल्प कर सकती है हमें लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने में। बगैर सरकारी सपोर्ट के ये हेलीकॉप्टर तैयार तो हो गया, मगर इसके डिजाइन को बेहतर करने और मजीद ऐसे हेलीकॉप्टर तैयार करने के लिए